नमस्कार दोस्तों, आप सभी का द लास्ट लेसन चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं जो सीनियर असिस्टेंट एग्ज़ाम आपका हुआ है उसका मैं कट ऑफ बता रहा हूँ। एक तो बात आप जानते हैं, कोई भी कट ऑफ हो, कट ऑफ निकालना इतना आसान नहीं होता है। कट ऑफ निकालने के लिए बहुत ही संतुलन से काम करना पड़ता है और यह भी ध्यान रखना पड़ता है कि एग्ज़ाम का जो पैटर्न है वो क्या था, पोस्ट कितने हैं और साथ ही साथ कितने स्टूडेंट पार्टिसिपेट किए हैं। तमाम बातों को लेकर के एक्सपेक्टेड कटअप तैयार किया जाता है। तो इसलिए इस तरह के कटअप पर भरोसा किया जा सकता है। अगर हम देख लेते हैं ज़रा कि किसका कितना मार्क था, कितना अगर लाएंगे तो आप टाइपिंग के लिए जो है क्वालिफाइंग कर जाएंगे। देखिए, आप जो पंजाबी था उसके लिए 25 था और 25 में अगर मान लीजिए आप जो है 20 से लेकर के 22 लेके आते हैं तो परफेक्ट हैं। और उसी तरह से इंग्लिश में अगर आप जो इंग्लिश आपका 25 नंबर का था और 25 में अगर आप 18 से लेकर के 22 लाते हैं तो बेस्ट था, क्योंकि इसके लिए काफ़ी आपका वज़न रहेगा। रीजनिंग में अगर आप 15 में से 12 से लेकर के 14 तक लाते हैं तो बहुत ही बेस्ट रहेगा। कंप्यूटर आपका इस बार बहुत इजी था, इसमें दो राय नहीं था। कंप्यूटर में 20 में से बड़े आराम से कई स्टूडेंट हैं 16 से 18 ला सकते हैं और इतना है तो आप एकदम क्वालिफाइड कर सकते हैं। जो इसको हम ओवरऑल अगर हम इसको ऐड करें तो करीब करीब जो है 76 से लेकर के 88 हो रहा है। तो ये एवरेज है। अगर इस तरह का मार्क्स है आपका तो बहुत ही ईजली है। तो हम थोड़ा सा इसको देख लेते हैं जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी के रूप में। अगर जनरल वाले यहाँ पर 75 से 80 लाते हैं तो ऑलरेडी टाइपिंग के लिए वे सिलेक्ट हैं, और ओबीसी वाले जो है 70 से 75 लाते हैं तो कोई उन्हें नहीं रोक सकता, इतना आप जान लीजिए। क्योंकि जो भी इंग्लिश है, जीके है, रीजनिंग है, कंप्यूटर है, ईजली था, एकदम बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं था। और पंजाबी भी बहुत से लोगों ने अच्छा किया है। तो इसी तरह से एससी में अगर आप 70 के लगभग ला रहे हैं तो बिल्कुल आप क्वालिफाइड हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो इन सब बातों को आप ज़रूर ध्यान रखें और इस कटअप को नज़र में रखें और एकदम टाइपिंग की तैयारी शुरू कर दें अगर इतना लाए हैं। यानी ओवरऑल हम अगर कहें तो ये आप अगर 76 से लेकर के 88 के बीच में हैं तो ऑलरेडी आपको किसी चीज़ का इंतज़ार नहीं करना चाहिए और टाइपिंग की तैयारी एकदम ज़ोर शोर से शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि आपका सिलेक्शन इसमें होना ही होना है, इतना विश्वास कर लीजिए। इसलिए जो ये एक्सपेक्टेड कटअप है काफ़ी ध्यान में रखते हुए तैयार किया गया है। और एक बात और कहूँगा कि आप समय ना गंवाएं, आगे की तैयारी शुरू कर दें। और इस वीडियो में इतना ही, कमेंट करके ज़रूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।